हम लोग इलायची का प्रयोग सिर्फ मसाले में प्रयोग करते हैं, किंतु इलायची का प्रयोग आयुर्वेद के अनुसार बहुत सारे हम लोग रोग में इसका उपयोग करते हैं और काफ़ी फायदा होती है। पहला, अगर मुंह में छाले पड़ गए हैं तो इलायची को पीस कर और उसमें थोड़ा सा मधु मिलाकर हनी को छाले की जगह पर अगर आप लेप करते हैं और 5 से 10 मिनट रख कर फिर उसको गार्गल कर लेते हैं तो आपको छाले में काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगी। दूसरा फ़ायदा है, 1 चम्मच मिश्री और 2 से 3 ग्राम इलायची को अगर 1 गिलास पानी में अगर उसको पीते हैं तो आपका अगर पेशाब में जलन होती है या पेशाब रुक होती है तो इसमें काफ़ी फ़ायदा मिलती है। तीसरा है, अगर आपको हिचकी आ रही है तो 2 इलायची और 3 लौंग को चाय की तरह 1 कप पानी में बॉयल करके इसको पीजिए तो आपको हिचकी रुक जाएगी। अगर एक बार करने में अगर नहीं हिचकी रुक रही है तो आप 2 से 3 बार में इसका प्रयोग कीजिएगा तो आपकी हिचकी में काफ़ी राहत मिलेगी। चौथा है, अगर किडनी में स्टोन हो गई है तो उसमें भी आप 2 से 3 ग्राम इलायची लीजिए, आधा चम्मच तरबूज के बीज लीजिए और 1 चम्मच मिश्री लीजिए और इसको पाउडर बनाकर या पानी में बॉयल करके इसको सुबह में खाली पेट पीजिए। 15 से 20 दिन में आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगी। अगर कोई शुगर का रोगी है तो वो मिश्री का प्रयोग ना करेंगे।